आप कंपेयर अभी गर्मी आ गई है, जुकाम जुकाम पड़ा था। वो थोड़ा सा आराम रहता है ना, ठंडा हाँ, लगता है।
चेयर घुमा दो।
मसाज कर दे। हम्म। यूज कर गया છે लग जाए नहीं सर या हम्म। वो आपके पास है क्या शेविंग के पहले जो यूज़ करते हैं जिससे तेल हट जाए वो शैम्पू टाइप का फेस वॉश? ऐसा तो नहीं है साबुन जैसा ना ऐसा नहीं चला। अभी ठंडा का सीजन है, अभी जैसे सब ऑयल वाला, अभी गर्मी आ गया, वैसे चल रहा है। जितना ऑयल हो सकता है उसमें कहाँ तो रूखापन आ जाता है। क्रीम लगा दें, लगा दीजिए। बाल कंघी कर दीजिए।